हेलो एंड वेलकम बैक टू आवर चैनल। हमारा फर्स्ट वीडियो जो था जिसमें हमने ये बताया था कि टपकती छत को कैसे रोके अंडर 100 रुपीज़, और उसमें बहुत सारे कमेंट आए कि ये अंडर 100 रुपीज़ में कैसे हो गया, और ये आपने प्रॉपर प्रिपरेशन नहीं बताई कि इसको कैसे किया जा सकता है, और इसमें ब्लैक सीमेंट ये डाली है, वाइट सीमेंट के अमाउंट नहीं बताया है। तो उसी वीडियो को हम कंप्लीट करने के लिए और ढंग से बताने के लिए इसलिए हमने सेकेंड वीडियो बनाया है। और ये परमानेंट सोल्यूशन है, पर इसमें परमानेंट सोल्यूशन इसलिए है कि इसकी प्रॉपर केयरिंग की जाए। अगर प्रॉपर केयर ऐसा कि आप जैसे अब पिछली बरसात में हमने केयर करी थी तो हमारा बिल्कुल लीकेज नहीं हुआ था, बिल्कुल पानी नहीं टपका था। तो अब फिर से बरसात आने वाली है तो फिर से हम केयर कैसे करें। अभी आपने जैसे ये देखा, ये देखिए अभी ये वाइट सीमेंट दिख रही है पुरानी वाली, ये देखिए पूरी वाइट सीमेंट वहाँ तक गई हुई है। और इधर देखिए, इधर पास भी आप देखिए पूरा यहाँ पास वाइट सीमेंट दिख रही है। हल्का सा ब्रेकेज आ जाता है गर्मी के कारण, ये हल्का हल्का ब्रेकेज दिख रहा है, पर इससे पानी नहीं टपक रहा है क्योंकि बिटवीन द जॉइंट्स अभी भी अंदर साइड, बिटवीन द जॉइंट अंदर साइड अभी भी जो केमिकल था वो डला हुआ है और पानी नहीं चू रहा है। बट अब फिर से अगर आप लोगों को उसको रिपेयर करना है कि हमारा ये कंटिन्यू बना रहे तो आपको थोड़ा बहुत इसकी केयर करना पड़ेगा। और हाँ, मैं कह रहा हूँ अंडर 100 रुपीज़ में ही करना पड़ेगा। तो इस बार हम प्रॉपर आपको वे बताएंगे कैसे यूज़ करना है, कैसे क्या करना है। पिछली बार हमने आपको बताया था कि ये वाला जो सोल्यूशन है, ये हमने पिछली बार बताया था कि ये एशियन का बिटालिया का था। इस बार हमने ये ला दिया है डॉक्टर फिक्सिट का पीडिक्रेट URP 301। और इसके साथ हम कुछ नहीं करेंगे, कोई ब्लैक सीमेंट नहीं, कुछ नहीं, हम JK वाइट सीमेंट बस डालेंगे। इन दोनों का सोल्यूशन को हम मिलाएंगे, वो हम आपको बताएंगे कैसे मिलाएंगे। पर उसके पहले हम इसको इस ब्रश से प्रॉपर तरीके से इसको घिस देंगे कि वहाँ पास से धूल पूरी भर जाए। तो इसको अपन घिसने के लिए अच्छे से ब्रेकेज में जो भी धूल जमी हो तो वो पकड़े ना, इसको पूरा अपन घिसेंगे। तो फ्रेंड स्टार्ट करते हैं कि इसकी प्रिपरेशन कैसे करेंगे। प्रिपरेशन करने के लिए सबसे पहले हम इसको 1/6 पोर्शन, ये टोटल बॉटल का 1/6 पोर्शन यूज़ कर रहे हैं। इसमें 1/6 पोर्शन मतलब ये हो गया 50 रुपीज़ का, 300 की बोतल आ रही है, 1/6 पोर्शन अपन ने इसमें डाल लिया, ये हुआ 1/6 पोर्शन। दैट मीन्स 50 रुपीज़ का हमने इसमें डॉक्टर फिक्सिट का 301 पीडिलाइट URP डाला। बस इतना यूज करना है 50 रुपीज़ का। फिर इसके बाद JK वाइट सीमेंट का आधा केजी अपन का कितना क्या हुआ, आधा केजी अपना हुआ 20 रुपीज़ का। तो वैसे भी आपको डिस्काउंट में 35 मिलेगा, तो आपको ये पड़ा 20 रुपये का, मानिए तो 50 और 20 70 हो गया। और अगर ब्लैक सीमेंट आप जो पिछली बार डाला था वो 20 रुपीज़ की भी नहीं थी, 10 रुपीज़ की। दैट मीन्स पूरा फॉर्मुलेशन हमारा 80 रुपीज़ का था। गाढ़ा बनाना है कि एकदम लूज़ नहीं होना चाहिए, है ना। तो 1/6 पोर्शन हमने वो डाला और आधा केजी भी नहीं डाला, 1 पाव तक हमने JK वाइट सीमेंट डाला। और इस पेस्ट को अच्छे से हम जब तक कर लेंगे, घुमाएंगे, जब तक ये एक टाइट पोर्शन नहीं बन जाए। ऐसे उठा के ये देखिए, अभी थोड़ा सा हल्का कम टाइट है, इसको इतना टाइट बनाएंगे कि ज़्यादा ये लूज़ भी ना हो और ज़्यादा टाइट भी ना हो। इसको हमने हाथ से अच्छे से कि ये अच्छे से प्रॉपर मिक्स हो जाए बिल्ला वाइट सीमेंट में। इस बार दोस्तों ध्यान रखिएगा कि JK वाइट सीमेंट, सॉरी बिल्ला वाइट मैंने बोल दिया, बिल्ला वाइट पिछली बार हमने यूज़ किया था। JK वाइट सीमेंट जो है अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। देखिए घोल कितना गाढ़ा है, ये अच्छा गाढ़ा होना चाहिए, ठीक है। ये हमारा सोल्यूशन तैयार हो गया है। अब एक चीज़ और ध्यान रखेंगे, इसको हम थोड़ा सा अलग रख लेंगे। हम एक सोल्यूशन और बनाएंगे जो इतना टाइट नहीं होगा। ये हमारा फर्स्ट कोट है, ये हमारा लास्ट कोट है। तो हम इसमें अच्छे से जो हाथ में लगा है उसको भी यूज कर लिया मैंने। इसमें ज़्यादा पानी नहीं डालना है इसमें, ठीक है। और फिर हमने इसमें थोड़ा सा, एकदम ज़रा सा ये बिल्ला डॉक्टर फिक्सिट वो डाला।
और थोड़ी सी सीमेंट इसमें और डाली। ये एकदम लाइट सोल्यूशन बनाना है, एकदम हल्का था। ठीक है, इसको भी हमने मिक्स कर लिया। ये एकदम टाइट नहीं रहेगा, ये थोड़ा सा लूज़ रहेगा। एक तो हमने टाइट बना लिया है, ये हल्का सा लूज़ रहेगा। ज़्यादा पानी की क्वांटिटी थोड़ा सा बढ़ा देंगे इसमें। और डॉक्टर फिक्सिट डाल दिया मैंने, जेके वाइट सीमेंट डाल दिया। वाइट सीमेंट डालने के बाद देखिए ज़्यादा मोटा नहीं है, हल्का पतला है। बस इसको तैयार करने के बाद ये हमारा फर्स्ट कोट हो गया। हमने यहाँ से स्टार्ट किया। ये देखिए हल्का सा ये लूज़ है, जैसे मैंने बोला था कि ये प्रॉपर जो क्रेक्स है इसमें अपन ने लगा दिया। देखिए ज़्यादा क्वांटिटी हमने यूज़ नहीं करी, अंडर 100 रुपीज़ में ही हमने अपना काम कर लिया। और दोस्तों देखिए, जब एरिया बड़ा होगा तो अमाउंट ज़्यादा लगेगा, पर जितना एरिया हमारा था उसमें हमारा इतना ही यूज़ हो रहा है। ये हमने प्रॉपर जो ब्रेक्स थे उस ब्रेक में हमने कुछ इस तरह जेके वाइट सीमेंट और डॉक्टर फिक्सिट का ऐसे घोल लगा दिया। देखिए एक कोट हमने लगा दिया है। अब हमें लग रहा है कि अभी थोड़ा सा अमाउंट बचा हुआ है, हम इसको और यूज कर सकते हैं। एक कोट और लगा देंगे। ये हमारा फर्स्ट कोट चल रहा है, सेकंड कोट थोड़ा ज़्यादा थिक है वो, फिर हम इसको दोबारा यूज करेंगे। ओके फ्रेंड्स, तो ये हमारा जो थोड़ा सा थिक वाला सॉल्यूशन था उसको अब हम यूज़ करने वाले हैं। ध्यान रखेंगे जो हमारा फर्स्ट कोट था उसके बाद हम 5 से 10 मिनट तक उसको ड्राई होने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद इस सेकेंड सॉल्यूशन को यूज करेंगे। सिंपल है। और इसको यूज करने के लिए हम बस इसको ऊपर से इस तरह यूज कर लेंगे। फ्रेंड्स, हमारा यूट्यूब में चैनल बनाने का मेन कारण ये भी था कि हम यूट्यूब में और भी चैनल देखते हैं, उसमें हम ये देखते हैं कि वो बहुत ही हाई फाई तरीके से बताते हैं, ज़्यादा पैसे खर्च करवाने की सोचते हैं। तो हमारे चैनल का मेन काम ये है कि आपके पैसे कम लगे और आपका काम पूरा हो जाए। इसलिए हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा चीप रेट में और हमारा काम निपट जाए, इसलिए हम लोग ऐसे यूज करते हैं। तो इसी तरह हम पूरे में अपन इसी तरह लगा देंगे, पूरा कोट हम कर देंगे। ओके फ्रेंड्स, देखिए मैंने ये कंप्लीट कर दिया है। अब ये हमारे यहाँ तो पिछली बार भी नहीं छूरा था और हमने आपके लिए फिर से रिपेयर करके बता दिया। टोटल कॉस्ट बता दी कितनी आ रही है, अंडर 100 रुपीज़ में ही हो जाएगा आपका अगर छोटा एरिया है। फ्रेंड्स, बेसिक सी बात है, अगर थोड़ा सा बड़ा एरिया होगा तो बड़े एरिया में थोड़ा ज़्यादा अमाउंट लगेगा तो ज़्यादा पैसा लगेगा, बट इतने छोटे अमाउंट के लिए हमारे लिए ये अंडर 100 रुपीज़ में हो गया। और भी वीडियो हमने यूट्यूब में देखे तो उसमें बहुत ज़्यादा लंबा प्रोसीजर था, उसमें बहुत ज़्यादा खर्चा था, तो हम लोग कभी बजट हमारा हो पाता कभी नहीं हो पाता। इसलिए फ्रेंड, अपन इतना ही करें, अंडर 100 रुपीज़ में आपका रिपेयर हो जाएगा और ये आपका लिक्विड बचा रह जाएगा। आधा किलो सीमेंट भी हमारी, ये देखिए इतनी बची है, आधा किलो सीमेंट भी हमारी बच गई। और एक हमने और पैकेट लाया था वो भी बच गया, और ये किसी और पर्पज़ के लिए यूज हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, इस आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम और कोई अपनी नई टिप्स के साथ आपके पास आएंगे। इसके लिए आपने इतने लंबे समय तक हमारा वीडियो देखा, उसके लिए धन्यवाद। प्लीज़ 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 हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे हमें मोटिवेशंस मिलते हैं। और लाइक करें, कमेंट करें, और कोई क्वेश्चन हो तो प्लीज़ कमेंट में हमसे पूछें। थैंक यू, धन्यवाद।